फाइनली आज बहुत दिनों के बाद हम लोग घर से निकलते हैं रेडी वेडी होकर पैकिंग वैकिंग कर गई। 650 किलोमीटर ट्रैवल करने के बाद पहुंचते हैं हम अपनी कैंप साइट जो कि डरबन में है। ड्राइव करते करते पहुंच जाते हैं कैंप साइट और ये हमारा कैंप है और ये कैंप साइट व्यू। कैंप साइट देखने के बाद हम लोग निकलते हैं बीच एरिया देखने के लिए। बीच साइड पहुंचने के बाद थोड़ी उसकी फ़ोटो वोटो क्लिक कराना और सनराइज़ देखना वहाँ पे। खूब सारी फ़ोटो वोटो क्लिक कराने के बाद हम लोग रेडी वेडी होकर निकलते हैं ओसाका मरीन बीच के लिए, जो कि 35 किलोमीटर डिस्टेंस पर है। काफ़ी नज़ारों को एंजॉय करते हुए हम लोग पहुंचते हैं ओसाका मरीन बीच। बीच पहुंचने के बाद हम लोग बहुत इंजॉय करते हैं और वहाँ पे बहुत स्विमिंग वगैरह करते हैं। मेरे हस्बैंड मेरा बेटा सैंड से प्ले करता रहता है और मैं थोड़ा बीच पानी में जाने की कोशिश करती हूँ, बट मेरा बेटा रोने लगता है और कहने लगता है कि मम्मा कम कम आ जाओ। उसके कहने की वजह से मुझे फाइनली बाहर आना पड़ता है और उसके साथ सैंड में खेलने लगती हूँ ताकि वो इंजॉय कर सके। बाहर आने के बाद मैं अपने बेटा और बेटी की थोड़ी फ़ोटोज़ क्लिक करती हूँ और ये मेरे हस्बैंड बाहर आ जाते हैं। बीच को एंजॉय करने के बाद हम लोग घर के लिए निकलते हैं और ये है व्यू।